ये सारे पैसे आए कहाँ से, ये तो बताओ। एक दिन मैं उदास होके बहुत दूर उड़ते उड़ते निकल गई थी। तभी अचानक मुझे एक खजाना मिला। जब मैंने उसे खोला तो देखा उसमें बहुत सारे सोने चांदी पड़े हुए हैं, जिसे देखकर पहले मैं डर गई, फिर बाद में सारे खजाने को अपने घर ले आई और पूरी रात सोचने के बाद मुझे यह समझ में आया कि हम लोगों के जंगल में स्कूल नहीं है, इसलिए मैं उन सारे पैसों का इस्तेमाल स्कूल खोलने के लिए लगा दी। यह सब सुन के दूसरे पंछी बहुत आश्चर्यचकित होते हैं।